सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने ऑल इंडिया आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। सभी बहनों को अवगत कराना चाहूँगा कि प्रोत्साहन राशि यानी पीएलआई को लेकर के काफ़ी बहनों के मतभेद बने रहते हैं। इसी संबंध में एक बहन ने प्रोत्साहन राशि के रूप में बहनों से मांगे जा रहे अवैध पैसे का विरोध करते हुए उन्होंने एक पूरा खत जिला अधिकारी महोदय जालौन स्थान उरई के लिए लिखा है। तो आइए देखते हैं यहाँ पर ये मामला क्या है। दरअसल इस मामले को भेजा है अनीसा खातून बहन ने और ये आती हैं उत्तर प्रदेश के जालौन जिले से, जिन्होंने सेवा में जिलाधिकारी महोदय जालौन स्थान उरई के लिए एक लेटर लिखा, जिसमें अवगत कराया कि महोदय विनम्र निवेदन सहित अवगत कराना है कि हम सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ती एवं सहायिका बाल विकास परियोजना कोच के अंतर्गत हैं और कार्यरत हम सभी को प्रत्येक माह आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के 1500 रुपये एवं आंगनबाड़ी सहायिका को 750 रुपये प्रोत्साहन राशि के रूप में केंद्र सरकार द्वारा दिए जाते हैं। लेकिन माह मई की प्रोत्साहन राशि प्रभारी सीडीपीओ श्रीमती चंद्र प्रभा खरे के द्वारा जानबूझ करके नहीं बनाई गई। जब हम लोगों ने उनसे पूछा, मैडम हम सबकी माह मई की प्रोत्साहन राशि खाते में क्यों नहीं आई, तो कहने लगी क्या आप लोगों ने कोई धनराशि मुझे दी है जो आप लोगों की प्रोत्साहन राशि बनाऊं, और बहुत डांटने लगी और धमकाने लगी क्या तुम सबको नौकरी करनी है या नहीं। महोदया उक्त धनराशि न बनने पर वापस चली जाती हैं और फिर वापस खातों में नहीं आती। अतः महोदय जी से विनम्र निवेदन है कि हम लोगों की माह मई को प्रोत्साहन राशि प्रभारी सीडीपीओ जी से दिलाने की दंडात्मक जो है यहाँ पर की कृपा करें। इसी तरीके से उन्होंने लिखा है। खैर, लिखने वालों ने शब्दों का चयन ठीक से नहीं किया। इसमें कमियां तो मुझे कई जगह जो है दिखी हैं। एक तो लिखावट में भी कमियां हैं, जैसे कि मैं अगर आपको बताऊं, यहां पर देखो सहायिका ऐसे लिखा गया, गलत लिखा। ऐसे कई सारी कमियां मैंने इसमें देखी हैं। खैर, उन चीजों को साइड में छोड़ते हैं। एक बात और अवगत कराना चाहूंगा, बहन के द्वारा लगाए गए जो भी आरोप हैं ऑल इंडिया इन आरोपों की पुष्टि बिल्कुल नहीं करता, क्योंकि इस बात का कोई साक्ष्य बहन ने प्रस्तुत नहीं किया है। अगर आपके वहां सीडीपीओ ने ऐसे कहा था, अगर आपके पास उसका कोई रिकॉर्डिंग होता और आपने भेजा होता ऑल इंडिया को, तो आपकी बात को और मजबूती के साथ में हम यहां पर रख पाते। खैर, फिर भी समस्या का आवाज उठाना हमारा कर्तव्य है, तो हम यही चाहेंगे विभाग से और जिलाधिकारी महोदय से कि बहनों ने जो आपको प्रार्थना पत्र सौंपा है आप उस पर संज्ञान लें और जो है जांच करा लें, उचित कार्रवाई करें। समस्त आंगनबाड़ी और सहायिका बाल विकास परियोजना जो कोच से आती हैं उन सब की उन्होंने कहा है ये समस्या है। इसमें किसी एक भी आंगनबाड़ी बहन का नाम नहीं लिखा, लेकिन भेजा है हमारी अनीसा खातून बहन ने। और एक बात जरूर कहना चाहूंगा, विभाग इस पर जांच कराए और अगर प्रोत्साहन राशि भेजने में किसी तरह के पैसों की वसूलियों का खेल हो रहा है तो वो बंद किया जाए और उसमें जांच होना बहुत ही जरूरी है, ताकि बहनों को उनकी मेहनत का पैसा मिल पाए। और उसके लिए अगर पैसों की मांग की जाती है तो ये सरासर गलत है। ऑल इंडिया इस चीज का खुल के विरोध करता है। कार्यालय मुख्य चिकित्सा अधिकारी उन्नाव की अगर हम बात करें तो उन्नाव से 18 तारीख को एक लेटर आया है जिसका पत्रांक 3400 है और ये नोडल अधिकारी उन्नाव के समस्त अधीक्षक प्रभारी चिकित्सा अधिकारी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र उन्नाव के सबके लिए भेजा गया है। और इसका जो विषय है वो सघन मिशन इंद्रधनुष अभियान 5.0 के संबंध में है। इसके बारे में मैं आगे आपको बता दूं कि आने वाले समय में जो सघन मिशन इंद्रधनुष अभियान चलेगा उसकी तारीखें क्या क्या हैं। तो देखिए, भारत सरकार के पत्र संख्या दी गई है 30 जून की तथा महानिदेशक परिवार कल्याण उत्तर प्रदेश की पत्र संख्या दी है 11 जुलाई वाली,
जिसके अनुसार माह अगस्त 2023 से अक्टूबर 2023 तक सघन मिशन इंद्रधनुष अभियान 5.0 चलाए जाने के लिए निर्देशित किया गया है, जिसका विवरण भी निम्नवत है। तो विवरण में आप देख सकते हैं, प्रथम चरण जो चलेगा वो दिनांक 7 से 12 अगस्त चलेगा। द्वितीय चरण जो चलेगा वो 11 से 16 सितंबर चलेगा और जो तीसरा चरण है वो 9 से 14 अक्टूबर चलेगा। तो इस तरीके से सघन मिशन इंद्रधनुष अभियान की तारीखें आई हैं, आप चाहें तो नोट कर लें। वहीं आगे लिखा गया सघन मिशन इंद्रधनुष 5.0 अभियान की तैयारी के लिए गतिविधियां सुनिश्चित किया जाना। तो आइए देखते हैं तैयारी के लिए क्या बोला गया। राज्य स्तरीय संवेदीकरण 6 और 7 जुलाई को होना था, यह सब हो गया। 14 जुलाई को जनपद वाले ब्लॉक वाले होने थे, वो भी हो गए। मेन आता है यहां पर सर्वे अभिमुखीकरण, जो कि कल 26 जुलाई तक होगा। माइक्रो प्लान के साथ कम्युनिकेशन प्लान तैयार करना और ई कवच पोर्टल पर अधुनांतीकरण करना, ये 31 जुलाई तक किया जाएगा। जनपद स्तर पर माइक्रो प्लान एवं कम्युनिकेशन प्लान पूर्ण कर जमा करना 31 जुलाई तक किया जाएगा। राज्य स्तर पर माइक्रो प्लान जमा करना 2 अगस्त तक होगा। राज्य स्तरीय जो समीक्षा होगी वो भी 2 अगस्त को होगी। आगे लिखा गया सघन मिशन इंद्रधनुष 5.0 का आयोजन 7 कार्य दिवसों में किया जाना है। आपको निर्देशित किया जाता है कि अभियान को उक्त समयावधि में पूर्ण कराते हुए अधोहस्ताक्षरी को अवगत कराना सुनिश्चित करें। मुख्य चिकित्सा अधिकारी उन्नाव से जिन्होंने एक लेटर जारी किया, रजनीश बहन उन्नाव से जिन्होंने ऑल इंडिया को भेजा। वहीं आगे कुछ बहनें हैं, उनकी कुछ समस्याएं हैं, आइए देखते हैं। कुसुम लता बहन हैं और ये मथुरा जिले से आती हैं। पहले तो उन्होंने बहुत सारी बातें कही हैं, जैसे कि सुधांशु भैया राधे राधे, और मैं आपको जो है आपके चारों टाइम के जो वीडियो हैं वो देखती हूं, मगर भैया जी अपने विभागीय फोन से ना तो लाइक कर सकती हूं और ना ही कमेंट्स कर सकती हूं। आपकी न्यूज़ सुनकर मुझे पहले से ही सारी बातों की जानकारी प्राप्त हो जाती है। मैं अपने केंद्र के फोटो बच्चों को पढ़ाते हुए, खेल खिलाते हुए डालती रहती हूं। भैया जी बहुत मेहनत और लगन से कार्य करती हूं। जब मेरी फोटो और बहनें देखती हैं तो कहती हैं कि आपके बहुत फोटो चैनल पर दिखाए जाते हैं। मैं सभी बहनों से आपकी प्रशंसा करती हूं और वैसे बहुत बहनें व आशा बहनें भी आपके चैनल से जुड़ चुकी हैं और मेरे फोन से ट्वीट भी नहीं हो पा रहा है। भैया जी मैंने पीएम आवास में अपना फॉर्म 2019 मार्च के महीने में भरा था, जो कि मेरे 2022 में केवल 50,000 रुपए की एक किस्त आई है। मैं किसी को रिश्वत नहीं दी, इसीलिए आगे नहीं आई। मैं जो यहाँ पर कुछ लिखा गया, मैंने बहु शायद ऐसे कुछ लिखा है, अब हम पता नहीं कुछ नाम है, कमलेश हो या बतलेश हो या पता नहीं क्या है, गल साफ नहीं है। वाइफ ऑफ जो है भारत, इनके नाम से उज्ज्वला में ऑनलाइन फॉर्म भरा था, यानी इनकी बहू का नाम होगा, उस हिसाब से शायद डाला हो। मुझे कनेक्शन जो है मिल पाया, जबकि मेरा कनेक्शन सरकार से मंजूर हो गया, मगर ऐसे एजेंसी जो है बाला सिलेंडर देने को तैयार नहीं। मैंने पीएम पोर्टल पर भी शिकायत की, उसके बाद भी सिलेंडर नहीं मिला। मैं जो है वहाँ पर नवंबर लगाती हूँ तो नवंबर लिख दिया है, सॉरी नंबर की बात करें सब एक ही में लिख दिया, तो यहाँ पर कनेक्शन पर लगता है, मगर महादेव गैस एजेंसी वाला सिलेंडर नहीं दे रहा। पता नहीं, देखो आपकी ये जो सिलेंडर से रिलेटेड समस्या है इसका समाधान बहन हमारे पास नहीं है और ना ही मैं इन चीज़ों को ठीक से समझ पा रहा हूं जिस तरीके से आपने लिखा है। थोड़ा पढ़ने में भी इशू है, थोड़ा आपका लिखने में भी। तो ऐसे में देखिएगा, यहाँ पर मैं यही कहूँगा, जो समस्या है सिलेंडर से रिलेटेड वो इसके बारे में मेरे पास कोई सुझाव नहीं है। अगर आप इधर उधर से कहीं से प्राप्त कर सकती हैं तो अन्य किसी से संपर्क करके आप आवेदन करिए। जो जो वहां पर होता है, जैसे प्रक्रिया होती है। 3 सीडीपीओ को जारी की गई प्रतिकूल प्रविष्टियां, ये पीलीभीत जिले का मामला है। यहां पर भी एक ये खबर काफी हाईलाइट हो रही है। गांधी सभागार में डीएम जो प्रवीण कुमार हैं, उनका जो है लक्ष्यकार ने जिला पोषण समिति की बैठक में सीडीपीओ को योजनाओं की प्रगति की समीक्षा ली और परियोजना अधिकारी अमरिया, बिलसंडा, पूरनपुर के द्वारा
अपेक्षाकृत संतोषजनक प्रगति ना पाए जाने और नोटिस का उत्तर ना दे पाने की स्थिति में प्रतिकूल प्रविष्टियों के निर्देश दिए हैं। बैठक में जिला कार्यक्रम अधिकारी अरविंद कुमार ने 0 से 6 माह तक के बच्चों की फीडिंग के बारे में जानकारी दी और डीएम ने निर्देश किया है कि प्रस्तुतिकरण के अनुसार धात्री महिलाएं 0 से 6 माह के बच्चे, इनकी फीडिंग में जो अंतर दिख रहा है यह अंतर दूर तक 100% जो है फीडिंग कराई जाए। ग्राम स्वास्थ्य पोषण दिवस की समीक्षा में मरौरी, पूरनपुर, बिलसंडा, ललौरी खेड़ा इनमें स्थित खराब जो है पाई गई हैं और जिसमें अगले माह तक स्थिति में सुधार कर लें। सामुदायिक गतिविधियों के आयोजन में मरौरी, पूरनपुर और ललौरी खेड़ा सुधार की स्थिति खराब पाई गई, जिस पर अगले महीने तक सुधार करने के निर्देश हैं। राशन वितरण की समीक्षा में रैंकिंग में सुधार बेलसंडा, पूरनपुर को चिताया गया है और कहा है कि कोई वजन करने के बाद आंगनबाड़ी कोई डाटा छुपाए नहीं, वास्तविक डाटा दर्ज करें जिससे सही चिन्हांकन के बाद सही दिशा और कार्य योजना से कुपोषण से मुक्ति के प्रयास किए जा सकें। वहीं शारदा बहन फर्रुखाबाद से, इनकी भी समस्या। सुधांशु भाई नमस्ते। और ऐसे ही सब उन्होंने अपना लिखा है। नीचे यहां पर उन्होंने दरअसल लिखा है कि यहां पर हमारे समूह ने मई, जून, जुलाई का राशन नहीं दिया। जब लाभार्थी ने शिकायत की मुझे आंगनबाड़ी द्वारा राशन जो है प्राप्त नहीं कराया जा रहा, तभी हमने ब्लॉक में जवाब के लिए इनको बुलाया गया। तो मैंने कहा कि मुझे मई, जून, जुलाई का राशन नहीं दिया गया। तब समूह 2 महीने का राशन प्राप्त करा दिया। मैंने डीएम को 1 जून को एप्लीकेशन दिया। उसी की जांच के लिए हमारे केंद्र पर ब्लॉक से जो है एडीओ की तरफ से एक महिला आई थी और हमारा रजिस्टर देखा, कहा जुलाई का भी राशन दिया है समूह ने। तो मैंने कहा मई, जून का राशन प्राप्त हुआ है, जुलाई का नहीं। पर गोदाम से 3 महीने का राशन उठान किया गया। तभी चेकिंग के लिए जो महिला आई थी उन्होंने अपना नाम नहीं बताया, पर 3 महीने का राशन चढ़ाने के लिए कह रही थी। तभी मैंने वीडियो बना ली तो मेरा फोन हाथ से छीन लिया, जेब में रख लिया और चली गई। अब आप सोचिएगा ये कौन महिला आखिर थी जो आंगनबाड़ी सेंटर पर आई। और बहन का कहना है कि एडीओ की तरफ से आई। फिलहाल इस बारे में एडीओ ने कोई पुष्टि नहीं की, ना ही इस बात के कोई साक्ष्य हैं। तो ऑल इंडिया इस बात का, इस या तर्क की पुष्टि नहीं करता, प्राथमिक की समस्या के तौर पर बस यहां पर प्रकाशित कर रहा है। इस बारे में जांच कराई जाए विभाग से और आंगनबाड़ी बहन के हाथ से छीना गया वो फोन और वो महिला कौन थी जिन्होंने अपना नाम तक नहीं बताया। आखिर ऐसे किस तरह से निरीक्षण और किस तरीके से क्या होता है। तो ये नियमों के विपरीत है और वीडियो बनाया था क्योंकि उन्होंने यहां पर चढ़ाने के लिए जबरदस्ती दबाव बना रही थी। तो इसी संबंध में वहां पर क्या हुआ, उनका वो फोन भी छीन करके ले गई। अब ऐसे में उन्होंने एक और ये लिखा है कि 5,000 रुपया मांग रही थी कि तुम्हारा समूह बदल जाएगा। इसका मेरे पास रिकॉर्डिंग भी है। जब मैंने कहा कि मेरे पास सब नहीं है, कि जो समझो वो दे दो, यानी उन जो 5,000 उन्होंने मांगे तो उन्होंने कहा मेरे पास इतना सब नहीं है। तो उन्होंने कहा जो समझो दे दो, हमें दे दो, एडीओ सर तुमसे नहीं लेंगे। इस तरीके से वो महिला ने बात किया। अब इस बात का भी कोई साक्ष्य इस समय तो नहीं है, लेकिन प्रार्थनी आंगनबाड़ी बहन का कहना है उनका फोन जिसमें उन्होंने वीडियो बनाया, सब कुछ साक्ष्य थे, वो छीन करके वो महिला ले गई। अब ऐसे में आप बताइए क्या ऐसे अगर सिस्टम चलेगा तो ये तो सरासर जो है यहां पर देख रहे हैं किस तरीके से कार्य किए जा रहे हैं। तो ऐसे में जांच कराई जाए और पता किया जाए वो महिला कौन थी और साथ ही जो फोन जो छीन के ले गई हैं वो भी वापस किया जाए और उसमें से साक्ष्य देखे जाएं। अब आप लोगों का भी इस बारे में अगर कुछ कहना है तो कमेंट में अपनी राय जरूर देना। पूनम देवी बहन है, फतेहपुर से आती हैं, उन्होंने अपने यहाँ से कुछ फोटो भेजी हैं। देख सकते हैं बच्चों को बैठने के लिए उनके वहाँ पर भी अभी ये बेंच मिली हैं और साथ ही साथ मैट मिली है फॉर्म वाली। इसके अलावा कुछ बहनें हैं अनीता बिजनौर से, वहां पर टीकाकरण का फोटो, उमा कानपुर देहात से, यहां से उन्होंने कुछ कार्यक्रम मनाया जिसका फोटो, और इसके बाद सविता सहारनपुर से, उनके वहां पर भी सेंटर पर काफी बच्चे आते हैं और बढ़िया तरीके से पढ़ाई होती है। किरण बहन कानपुर देहात से, वहां से एक ये फोटो आई। रुकमणी गोंडा से, इनके यहाँ से फोटो आई। संतोला देवी बस्ती से एक ये बच्ची है जो कि जो है पौधा लगा रही, उसके बाद में पानी पौधे में डाल रही, अमरूद का है। मिथिलेश मुरादाबाद से, वहाँ पर पौधे लगाए गए हैं, तो वो सब फोटो आई हैं। और कुसुम पांडे आती हैं गाजीपुर से, वहाँ पर ये कार्यक्रम मनाया गया, तो वहाँ से भी एक ये फोटो आई। साथ ही साथ आज के इस वीडियो को यहीं रखते हैं, अगले वीडियो में आप सबको फिर मिलते हैं। धन्यवाद दोस्तों।